शहर में मेरा दम घुटता है, मेरा गांव मुझे लौटा दो। वो बरगद वो ताल तलैया, नीम पे बैठी सोच रैया, भैंस बकरिया और वो गैया, रमजी काका मोहन भैया। वो बरगद वो ताल तलैया, नीम पे बैठी सोच रैया, भैंस बकरिया और वो गैया, रमजी काका मोहन भैया। वो कुआ वो नदी हमारी। आप देख रहे हैं बोल अनमोल यूट्यूब चैनल। विशुद्ध कविताओं के संसार में आपका हार्दिक स्वागत है। वीडियो को पूरा देखें एवं चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सहयोग करें। राधे राधे। हंसो जी भर के जब भी गम मिले कोई विरासत में, हंसो जी भर के जब भी गम मिले कोई विरासत में, भला रोने से कहीं मुश्किलें आसान होती और होके मायूस नहीं शाम से डलते रहे। कभी भी जिंदगी में उदासी आए, कभी भी जिंदगी में संकट आए, तो इन चार पंक्तियों को ध्यान में रखता कि होके मायूस न इतना उदास रहिए। जिंदगी भोर है, सूरज से चमकते रहिए। एक ही पांव पर ठहरोगे तो थक जाओगे। धीरे धीरे ही सही राह पर चलते रहिए, धीरे धीरे ही सही राह पर चलते रहिए। आज का दौर बहुत कंपटीशन का दौर है, बहुत महत्वाकांक्षाओं का दौर है। हम और आप देख रहे हैं, अभी सीबीएसई का रिजल्ट आए हैं। 90% 100% से भी बच्चे संतुष्ट नहीं है। उन बच्चों के लिए मैं कहता हूं कि जिंदगी से जूझ तू, जिंदगी डर जाएगी। जिंदगी क्या है? जिंदगी एक संघर्ष का नाम है। जो संघर्ष से हारा वो जिंदगी से हार जाता है। जिंदगी से जूझ तू, जिंदगी डर जाएगी। मौत भी आ गई हो तो एक बार तो टल जाएगी। वक्त की लगाम को कसकर पकड़ ले हाथ में, फिर देखना तू वक्त की रफ्तार भी थम जाएगी, फिर देखना तू वक्त की रफ्तार भी थम जाएगी। और जिंदगी को जियो उस फूल की तरह जिसे देखकर कोई और तो मुस्कुराता है। क्या रोलो के जिंदगी को जीना? जिंदगी को जियो उस फूल की तरह जिसे देखकर कोई और तो मुस्कुराता है। और खिला हो बेशक वो कांटों के झाड़ में, जमाना खुद उसके पास हंसता हुआ आता है। जमाना खुद उसके पास हंसता हुआ आता है। साथियों, एक मशवरा मैं देता हूँ। मुझे इस गांव की संपन्नता ध्यान में आ रही है। बहुत अच्छा गांव है, पहले से ही स्थापित गांव है। गांव के मकान इस बात का उल्लेख कर रहे हैं, वर्णन कर रहे हैं कि गांव के लोग धनी हैं, संपन्न हैं। संपन्नता हमको अपराध की ओर ले जाती है, संपन्नता हमको गलत काम की ओर ले जाती है। तब मैं कहता हूं कि रास्ते का पत्थर निकाल कर चल। थोड़ा सा मशवरा है आपके लिए कि रास्ते का पत्थर निकाल कर चल, रास्ते का पत्थर निकाल कर चल। भूल गया, कोई बात नहीं। रास्ते का पत्थर निकाल कर चल। एक चलिए छोड़िए, मैं ये बताता हूँ। मेरा नाम बेचैन है। बेचैन किस लिए है? मैं एक रचना पढ़ूंगा, ज़्यादा सुनो। बेचैन इसलिए है कि जब मैं पढ़ता था तो इस तरह की संवेदनशीलता की बातें करता था तो लोगों ने मेरा नाम बेचैन रख दिया। जैसे आदरणीय ओमपाल सिंह निडर हैं, वो निडरता की बात करते हैं, बिना किसी डर के कविताएं पढ़ते हैं, तो लोगों ने उनका नाम निडर रख दिया। इसी तरह से मेरा नाम बेचैन इसलिए पड़ा कि बेचैन हूँ इसलिए कि भूखा बहुत है आदमी। बेचैन हूँ इसलिए कि भूखा बहुत है आदमी, और बेचैन हूँ इसलिए कि रूखा बहुत है आदमी, और बेचैन हूँ ये देख करके आदमी दानव हुआ। बेचैन हूँ ये देख करके आदमी दानव हुआ, और बेचैन हूँ इसलिए कि झूठा बहुत है आदमी। बेचैन हूँ जब देखता हूँ पाप का परचम बड़ा, बेचैन हूँ जब देखता हूँ पाप का परचम बड़ा, बेचैन हूँ जब देखता हूँ अनाचरण कितना बड़ा, और बेचैन हूँ ये देख करके न्याय भी अब मौन है। बेचैन हूँ ये देख करके न्याय भी अब मौन है। बेचैन हूँ इसलिए कि सत्य चौराहे पर खड़ा, और बेचैन हूँ जब देखता हूँ दर्द पीड़ित बेटियां। बेचैन हूँ जब देखता हूँ दर्द पीड़ित बेटियां। बेचैन हूँ जब कोख में ही कत्ल होती बेटियां। बेचैन हूँ ये देख कर के रिश्ते कसैले हो गए, और बेचैन हूँ इसलिए कि हम बहुत मैले हो गए। बेचैन हूँ इसलिए कि हम बहुत मैले हो गए। चैन में उस दिन रहूंगा जब हंसेंगे लोग सारे, चैन में उस दिन रहूंगा जब हंसेंगे लोग सारे। भूख से तड़पे न कोई हाथ न कोई फसारे,
दीप खुशियों के जले और हर्ष और उल्लास हो। जब मिले जैसे मिले हास हो प्रयास हो, जब मिले जैसे मिले हास हो प्रयास हो। साथियों, सक है कि शहर में मेरा दम घुटता है, मेरा गांव मुझे लौटा दो। शहर में मेरा दम घुटता है, मेरा गांव मुझे लौटा दो। वो बरगद वो ताल तलैया, नीम पे बैठी सोच रैया, भैंस बकरिया और वो गैया, रमजी काका मोहन भैया। वो बरगद वो ताल तलैया, नीम पे बैठी सोच रैया, भैंस बकरिया और वो गैया, रमजी काका मोहन भैया। वो कुआ वो नदी हमारी, वो कुआ वो नदी हमारी, बीच में थी जो पोखर न्यारी, बीच गांव का चौक चौबारा, उस नुक्कड़ का मंदिर प्यारा। वो संध्या की प्यारी बेला, छोटी माता का वो मेला, घासलेट की बड़ी जलेबी, थान पे रहती थी जो देवी, और सुबह सुबह की छटा निराली, देवर को भाभी की गाली, पनगट पर गुटकर बतियाना, देवर भाभी का इठलाना, छाछ पड़ोसी से मंगवाना, पुदीना उसमें डलवाना, और बड़े चाव से बिन चुपड़ी ही रोटी आठ मजे से खाना, और लगा सिराना फिर हाथों का, टूटी खाट पकड़ सो जाना। इस मस्ती का तोड़ बता दो, मेरा गांव मुझे लौटा दो। शहर में मेरा दम घुटता है, मेरा गांव मुझे लौटा दो। वाह वाह वाह। वो सावन के लंबे झूले, वो सावन के लंबे झूले, फिरते थे हम फूले फूले। वो सावन के लंबे झूले, फिरते थे हम फूले फूले। बहनें आती बुआ आती, सावन की मल्हारें गाती, कभी कभी जीजा भी आते। वो सावन के लंबे झूले, फिरते थे हम फूले फूले। बहनें आती बुआ आती, सावन की मल्हारें गाती, कभी कभी जीजा भी आते, अपनी थोड़ी ऐंठ दिखाते। छोटी साली उन्हें सताती, नमक डाल पानी पिलवाती, फिर जीजा का गुस्सा करना, साले का फिर लज्जा करना, जीजा का फिर खेत पे जाना, साले संग खेत जुतवाना, बैलों को स्नान कराना, सनलाइट से जमकर नहाना, और सिर पर डाल के गीली धोती खुशी खुशी घर वापस आना। इस निश्चल प्रेम मोहब्बत का कोई तोड़ मुझे बतला दो। शहर में मेरा दम घुटता है, मेरा गांव मुझे लौटा दो। तीसरा बंद है इसका कि बैलों की वो अद्भुत जोड़ी। अब तो बैल नहीं है पूरे गांव में, मैंने देख लिया। बैलों की वो अद्भुत जोड़ी, रमजानी भैया की घोड़ी। बैलों की वो अद्भुत जोड़ी, रमजानी भैया की घोड़ी। कुश्ती का वो बड़ा अखाड़ा, भेड़ों का वो अद्भुत बाड़ा, पीपल की वो ठंडी छाया, सुकून जहाँ हम सबने पाया। कोयल की वो कूक निराली, सावन भादों की हरियाली, और मोरों का वो नृत्य अनूठा, भौजाई से देवर रूठा, और गोधूली की अद्भुत। मोरों का वो नृत्य अनूठा, भौजाई से देवर रूठा, गोधूली की अद्भुत बेला, पशुओं का वो रेलम पेला, और मोटी रोटी साग रसीला, और खीर संग खाते थे चीला। मोटी रोटी साग रसीला, खीर संग खाते थे चीला, और वो मट्ठा संग मीसी रोटी। मैं गेहूं चने की वो मट्ठा संग मीसी रोटी, खिल जाती थी बोटी बोटी, बिन झालर की वो दीवाली, होली पर गेहूं की बाली। आमों का वो बोर सुहाना, सरसों का घर को महकाना, गोबर से घर को लिपवाना, खड़िया के फिर चौक सजाना। दादाजी की वही कहानी, एक था राजा एक थी रानी, और हर द्वारे होती रामायण, महीने भर का मास परायण। इस मस्ती का तोड़ बता दो, मेरा गांव मुझे लौटा दो। शहर में मेरा दम घुटता है, मेरा गांव मुझे लौटा दो। अंतिम बंद पेश करता हूँ, गांव का स्नेक देखिए। बहुत बढ़िया, धन्यवाद आपका पाल जी। गांव का स्नेक देखिए, मिलजुल करके खेती करना। आपके यहाँ बैल है, मेरे यहाँ जुआ है। मैं गांव से निकला हूँ, 10 साल की उम्र मैंने गांव में बिताई है। उसके बाद बाहर पढ़ने लिखने गया। मिलजुल करके खेती करना, दुखियारी का पानी भरना। मिलजुल करके खेती करना, दुखियारी का पानी भरना। हर बेटी की इज्जत प्यारी, बुआ जी की महिमा न्यारी, फूफा जी का भारी रुतबा। अब नहीं है, वो जमाना था जब फूफा जी के आदेश से पूरा परिवार चलता था। ससुराल में उनकी सबसे ज्यादा चलती थी। आज फूफा जी को एक कोने में बिठा दिया गया। मिलजुल करके खेती करना, दुखियारी का पानी भरना। हर बेटी की इज्जत प्यारी, बुआ जी की महिमा न्यारी, फूफा जी का भारी रुतबा। मन चाहा था उनका फतवा, और बिटिया की वो दुखद विदाई। सबकी आंखें जब भर आई, पैर पूछ घर बाहर करना। हाथों में कुछ पैसे धरना, रिश्तों में गर्माहट रखना। दरवाजों पर आहट रखना,
बड़े बुजुर्गों से शर्माना, दादा बुआ से घबराना, और सिलवट्टे की अम्मियाँ चटनी और दूध का बेला दही की मथनी। सिलवट्टे की अम्मियाँ चटनी, दूध का बेला दही की मथनी, और नदिया में फिर कूद नहाना, रेत में लोटक पीटा खाना, पेड़ पे चढ़कर आम तोड़ना और फिर माली के हाथ जोड़ना और मित्रों पर जमकर इतराना। पेड़ पे चढ़कर आम तोड़ना, फिर माली के हाथ जोड़ना और मित्रों पर जमकर इतराना, मिलने के नित नए बहाना, टेसू झेंझी और सांझी के खेल खेलने घर घर जाना, सांझ समय देरी से आना, बापू से पिटकर सो जाना, इस मस्ती का तोड़ बता दो, मेरा गांव मुझे लौटा दो।